आज आपको मैं बताऊंगा माइक्रोटेक 1600 EB स्क्वायर वेव इन्वर्टर का पैनल सेक्शन के बारे में। पैनल में जितने LED हैं अगर ग्लो नहीं हो रहे हैं और पर्टिकुलर एक LED ग्लो नहीं हो रहे हैं तो इसमें क्या रीज़न हो सकता है। दोस्तों देख सकते हैं इसकी ये सर्किट डायग्राम है पैनल सेक्शन का, और जो पैनल में LED लगा हुआ है सभी में रेजिस्टेंस लगे हुए हैं और कौन सा चल रहा है इसके बारे में इस वीडियो में हम लोग समझेंगे। तो जैसे दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं ये इसकी सर्किट डायग्राम R8 560 ओम्स का रेजिस्टेंस के थ्रू जो कि UPS में LED में ये सप्लाई जाता है, जो कि यहाँ पे आपको 2 वोल्ट के आसपास देखने को मिलेंगे। ठीक है, और ये जो पल्स आ रहा है इसको ग्लो करने के लिए पिन नंबर 23 से ये आउटपुट हो रहा है, जो कि UPS का LED ग्लो करेगा। उसके बाद देख सकते हैं R78 AB जो कि 560 ओम्स का रेजिस्टेंस है, ये ओवरलोड के लिए यहाँ पे आएगा। और इस LED में जो सिग्नल आ रहा है पिन नंबर 15 से आ रहा है। उसके बाद देख सकते हैं बैटरी लो के लिए जो LED है इसमें रेजिस्टेंस लगा हुआ R99, जो कि इसकी भी वैल्यू सेम है 560 ओम्स का। और ये जो सिग्नल आ रहा है जैसा कि आप लोग देख सकते हैं 14 नंबर पिन से ये आ रहा है सिग्नल इसका। अगर ये LED ना ग्लो करे तो आपको रेजिस्टेंस चेक करना है, LED को भी चेक करना है, और यहाँ पे जो पिन है पिन के पिन नंबर 14 पे आपको सप्लाई चेक करना है, जो कि यहाँ पे आपका 4.9 वोल्ट का आसपास देखने को मिलेगा। क्योंकि ये जो IC है ये 5 वोल्ट पे काम करता है। ठीक है, ये 5 वोल्ट पे काम करता है और इसकी जो आउटपुट जो सिग्नल होते हैं वो 5 वोल्ट के लगभग होते हैं, यानी कि 4.9 वोल्ट का सिग्नल आउटपुट होता है, जो कि रेजिस्टेंस के थ्रू वोल्टेज को स्टेबलाइज करके यानी कि वोल्टेज को रिड्यूस करके ये दिया जाता है LED को, जो कि LED ग्लो करता है। इसका जो इसका रिक्वायरमेंट है 2 वोल्ट 1.8 वोल्ट का आसपास इसकी रिक्वायरमेंट होती है, तो 2 वोल्ट या फिर 1.8 वोल्ट का आसपास यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा LED में। ठीक है, अब दोस्तों आगे चलते हैं। अब चलते हैं पिन नंबर 13 में। पिन नंबर 13 जो है कि ये फ्यूज ब्लोन के लिए यहाँ पे LED कनेक्शन है, R82 है, ये भी सेम वैल्यू है 560 ओम्स का रजिस्टर है। फिर आगे हम लोग चलते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं पिन नंबर 12। पिन नंबर 12 जो है R81 रेजिस्टेंस यहाँ लगा हुआ है, 560 ओम्स का रेजिस्टेंस है और ये चार्जिंग LED के लिए सप्लाई किया है। इसमें भी अगर ग्लो ना करे तो आपको रेजिस्टेंस चेक करना है, LED को चेक करना है। मैक्सिमम दोस्तों इसमें प्रॉब्लम जो होता है LED का होता है, तो पहले आप लोग LED चेक कीजिएगा, रेजिस्टेंस चेक कीजिए, उसके बाद माइक्रो IC पे वोल्टेज आप लोग चेक कीजिए। वोल्टेज ना मिले तो आपको IC को जो कि चेंज कर देना है। ठीक है, अगर मिल रहा है तो रेजिस्टेंस को चेक करना है और LED को चेक करना है। पिन नंबर 11 से देख सकते हैं ये सप्लाई जा रही है मेंस के लिए। मेंस का जो LED है पिन नंबर 11 से आएगी, इसमें भी R47 रेजिस्टेंस लगा हुआ है, 560 ओम्स का रेजिस्टेंस है यहाँ पे, और ये मेंस के लिए LED काम करता है। तो दोस्तों ये रहा पैनल सेक्शन का डायग्राम। लेकिन दोस्तों इसमें 2 सेक्शन में और ऐड कर लिया हूँ, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं फैन सेक्शन और बजर सेक्शन। अगर फैन वर्क ना करे तो आपको क्या करना है, फैन को पहले चेक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है Q12 है, उसकी जो कि लोकेशन नंबर है, और जो ट्रांजिस्टर का नंबर है CN100 जो कि NPN ट्रांजिस्टर है। इसकी जो इमीटर है ग्राउंड है नेगेटिव से ये, और यहाँ पे देख सकते हैं कलेक्टर जो कि चला जाएगा फैन में, और एक इसका वायर रहेगा आपका 12 वोल्ट यहाँ पे इनपुट यहाँ पे होगा, और ये 12 वोल्ट घूम के वापस यहाँ पे आएगा। जब ये ट्रांजिस्टर ऑन हो जाएगी तो यहाँ पे ये नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव, तब जाके ये फैन रन करेगा। लेकिन दोस्तों ये कब रन करता है, जब इसकी वोल्टेज रिक्वायरमेंट होती है ट्रांजिस्टर का वोल्टेज जो होता है 0.7 वोल्ट आने पर ये ट्रांजिस्टर ऑन होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आने के लिए IC की पिन नंबर 24 है, जो कि इसके लिए ड्राइव वोल्टेज निकलता है, और यहाँ पे भी आपको 4.9 वोल्ट देखने को मिलेगा, और वोल्टेज को जो कम करके रिड्यूस करके यहाँ पे आ जाएगा 0.7 वोल्ट,
और ये फैन रन कर जाएगा। अगर फैन रन कर रहा है तो यहाँ पे बेस पे 0.7 वोल्ट आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद में दोस्तों देखते हैं बजर सेक्शन है। बजर सेक्शन में यहाँ पे एक जो है सेक्शन, एक जो पिन है इसका, यहाँ पे 5 वोल्ट आपको देखने को मिलेगा और ट्रांजिस्टर पे कलेक्टर पे आपको जो कि 5 वोल्ट भी वापस आएगा। यहाँ पे जब ये ऑन होगा तब यहाँ पे नेगेटिव वोल्टेज हो जाएगा, यहाँ पे ये पॉजिटिव वोल्ट हो जाएगा, तब जाके बजर आवाज़ करेगा। जब बजर कब आवाज़ करेगा, जब बजर ये होगा तब। ट्रांजिस्टर ऑन होने के लिए 0.7 वोल्ट आपको देखने को मिलेंगे। अगर ये वोल्टेज आ रहा है तब जाके ये बजर काम करेगा। पिन नंबर 6 से ये वोल्टेज आउटपुट होता है। और यहाँ पे अगर मान लीजिए वोल्टेज बढ़ जा रहा है तो यहाँ पे R32 रेजिस्टेंस लगा हुआ है, 1.2 के का रेजिस्टेंस है। ये ख़राब होने पर यहाँ वोल्टेज बढ़ जाएगा और ट्रांजिस्टर ख़राब होता रहेगा, तो इसको आपको चेक कर लेना है। यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहा है तो आपको माइक्रो ऐसे चेक कर लेना है। सेम आपको जो कि फैन वाले सेक्शन में भी इसे काम करना है। दोस्तों ये जो डायग्राम था पैनल सेक्शन का था। आने वाली वीडियो में मैं आप लोगों को ल्यूमिनस साइन वेव इन्वर्टर का डायग्राम के साथ आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा जो कि किस तरह वर्क करता है। और इसमें भी 10 डेज आप लोगों को जी कोर्स रहेगा। 10 डेज आप लोगों को जो कि वीडियो को वॉच करना पड़ेगा, जो कि इस ल्यूमिनस साइन वेव इन्वर्टर के बारे में आप लोग इजीली जो समझ जाएंगे किस तरह ये वर्क करता है। इसका डायग्राम भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये मेरा आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अच्छा वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दोस्तों आज का इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद।